चलिए शुरू करते हैं। उस ऐप का नाम है जेज। उसे ओपन किया। चलिए देखिए, जेज फ्री योर फ़ोन। मैं डेटा ऑन कर लेता हूँ। ये ऑनलाइन है। देखिए वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, आइकॉन्स, वीडियोस, डेटा, गेम्स, प्रीमियम, सेव्ड, सेटिंग, सब कुछ इसमें मतलब सब कुछ है। देखिए इसमें कितने अच्छे अच्छे वॉलपेपर, एकदम प्रीमियम वाले वॉलपेपर है। आपको ऐसा वॉलपेपर शायद ही कोई और ऐप में मिले। हमें तो इससे अच्छा ऐप अभी तक कोई नहीं मिला। मैंने बहुत बार सर्च किया। आप इसमें जो भी सर्च करें, जैसे हमने अपना नाम सर्च किया देव, तो देखिए इसके भी नाम के 2 वॉलपेपर हैं। जैसे कुछ भी करना है आपको, वाटर में सर्च किया, देखिए कितने अच्छे अच्छे वॉलपेपर हैं। देखिए देखिए हमें ये बहुत अच्छा लगा। इसे मैं आप कर लेता हूँ सेट वॉलपेपर। देखो वॉलपेपर अपडेटेड। आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, डाउनलोड, और आपका फाइल में रहेगा जेज में। देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये आपको अच्छा लगे फिर दूसरा कर सकते हैं। अगर आपको ये ऐप अच्छा लगे तो ये आपको प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। मैं आपको चलिए दिखाता हूँ, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है ये ऐप। देखिए आपको करना है ZEDGE और सर्च करना है। देखिए फर्स्ट में आया। देखिए हमने भी इसे इंस्टॉल किया हुआ है, इसीलिए देखिए बहुत अच्छा ऐप है। इसकी रेटिंग देख लीजिए 4.6 है, बहुत अच्छी रेटिंग है और कम MB का भी है। आपको मोबाइल पे ज़्यादा MB नहीं खपत करेगा। इस ऐप का नाम है जेज और काफ़ी अच्छा वॉलपेपर है। एक टाइप में उसको बहुत कलर में दिखेगा आपको, जो आप जैसा कलर आपको अच्छा लगे। देखिए 36 रिंगटोन है। मैं जो देव से देखो देव मैं से बजाना चाहूँगा। आप सुन सकते हैं ये काफ़ी स्वीट सॉन्ग है, ये सुनते हैं। आप इसे यहाँ फेवरेट में कर सकते हैं और वहाँ जाकर फेवरेट में देख सकते हैं। ऐड की कलेक्शन कर दिया हमने और देखिए हमने यहाँ फेवरेट देखिए सेव, जो आप सेव करके रखें। देखिए ये अभी हमने किया, इतना वॉलपेपर सेव में रखे हैं। देखिए काफ़ी अच्छा वॉलपेपर। देखिए इसमें प्रीमियम वाला वॉलपेपर है, आपको शायद ही कोई और ऐप में मिले। तो अगर आप इस ऐप को अच्छा लगे, आप इंस्टॉल करना चाहते हैं ऐसे प्रीमियम वॉलपेपर और बहुत सारी चीज़ को, आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। सेटिंग देखिए, फ़ोन सेटिंग सब कुछ है। अकाउंट इसमें बना सकते हैं। अकाउंट बनाएंगे तो आप सेव करके रख सकते हैं। लाइव वॉलपेपर भी है। लाइव वॉलपेपर जानते हैं मोबाइल में रखने से बहुत बैटरी खपत होती है, लेकिन अगर आपको रखने का है तो रख सकते हैं। तो हम आप जानते हैं वॉलपेपर आपने देख लिया कितना अच्छा है ये, और बहुत लो MB में ये स्टार्ट हो जाता है। आप जैसे भी जो भी नाम सर्च करेंगे, जैसे हमने अभी किया यहाँ क्लाउड करते हैं, क्लाउड, जैसे आपको जो भी थिंक आए। देखिए 5750 वॉलपेपर है इस क्लाउड के नाम से, इतने हैं। तो हमने यहाँ से जानी है और फिर देखिए कितने अच्छे वॉलपेपर आ रहे हैं। देखिए आप देख सकते हैं ब्यूटीफुल वॉलपेपर। तो अगर आपको ये ऐप अच्छा लगे तो आप इसे इंस्टॉल करें और अपने मोबाइल को एक अच्छी, तो देखिए मैंने इसे अपना सेट वॉलपेपर करना है। एक वॉलपेपर अपडेटेड। देखिए मेरा मोबाइल लुक का लग रहा है कितना अच्छा, ऑसम लग रहा है। तो अगर आप इस ऐप को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और आपको अगर अच्छा लगे, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बात को शेयर भी करें। जय हिंद।